दोस्तों आज मैं आरआरबी एनटीपीसी एग्जाम रिलेटेड वन लाइनर जीके क्वेश्चंस लाया हूँ। तो चलिए देखते हैं। दुनिया का सबसे ऊंचा पुल रेलवे ने जम्मू कश्मीर की चिनाब नदी पर बनाया है। इसकी ऊंचाई 359 मीटर्स है। देखते हैं नेक्स्ट। महिंद्रा एंड महिंद्रा कंपनी के एमडी और सीईओ अनिश शाह है। देखते हैं नेक्स्ट। ट्रेन 18 की स्पीड 160 किलोमीटर प्रति आवर होगी। देखते हैं नेक्स्ट। कोच्चि इंटरनेशनल एयरपोर्ट दुनिया का पहला पूरी तरह से सौर ऊर्जा से चलने वाला एयरपोर्ट बन गया है। देखते हैं नेक्स्ट। ट्रांस हिमालयन नदी सतलज नदी को कहा जाता है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी सी भी हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।